ऑटोमेटिक स्टेबलाइजर मिलाने के लिए आपको सबसे पहले इनपुट रेंज ले जाना है दोस्तों, जो उसका प्राइमरी आउटपुट 200 हो, जिसमें आप ट्रांसफार्मर का वाइंडिंग किए होंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमारा 100 है, ये आउटपुट 200 दे रहा है। तो इसी प्रकार से आपका जो भी प्राइमरी आउट सबसे पहले वाला आउटपुट 200 होगा, उस समय तक आपका कोई भी रिले कट ऑफ नहीं करना चाहिए। जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये हमारा 200 से हम बढ़ा रहे हैं धीरे धीरे वेरिएक की मदद से। हमारा 250 चला गया है, 255 में हमारा पहला स्टेप काटा है। तो अब जब भी ऑटोमेटिक स्टेबलाइजर को मिलाएं तो ध्यान रहे कि हमें 200 से लेके 250 जब तक ना चला जाए तब तक हमें कोई भी रिले से कट ऑफ नहीं करना है।